मध्य प्रदेश मौसम की लाइव अपडेट। मध्य प्रदेश में अगले 24 घंटों में मध्य प्रदेश के इन 35 जिलों में बारिश, ओलावृष्टि, बिजली गिरने की चेतावनी मौसम विभाग द्वारा की जारी। दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब न्यूज चैनल में और मैं हूं आपका होस्ट दोस्त कुलदीप पांडे। दर्शकों, आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं मध्य प्रदेश मौसम की लाइव अपडेट के विषय में, जिसमें मध्य प्रदेश के इन 35 जिलों में मौसम विभाग ने जारी किया है अलर्ट। तो क्या है पूरी जानकारी जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इस तरह का अपडेट न्यूज़ मध्य प्रदेश में सबसे पहले प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन दबा दें, जिससे इस तरह का अपडेट न्यूज़ आप तक तुरंत पहुंच पाए और आप उनसे लाभान्वित हो सके। दर्शकों, यदि वीडियो पसंद आए लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें। आइए बढ़ते हैं अपडेट की ओर, जान लेते हैं पूरे अपडेट को विस्तार से। दर्शकों, आपको बता दें कि मानसून का यू टर्न, कई जिलों में बारिश और बिजली गिरने की आशंका। दोस्तों, आपको बता दें मध्य प्रदेश में एक बार फिर मौसम ने यू टर्न लिया है। मानसून की विदाई के समय अचानक बारिश के मौसम ने लोगों की चिंता बढ़ा दी है। शुक्रवार को कई स्थानों पर हुई बारिश के बाद शनिवार को दिन भर कई इलाकों में हल्की बारिश हुई है। राजधानी भोपाल समेत आसपास के इलाकों में सुबह से बादल छाए रहे हैं और कहीं कहीं पर हल्की बौछारें पड़ रही है। मौसम के बदलाव से सर्दी एहसास होने लगा है। पिछले दिनों दिन में निकल रही चटक धूप का असर शनिवार को नहीं देखने को मिला। मौसम विभाग ने प्रदेश के करीबन 20 जिलों में बारिश और बिजली गिरने की आशंका जाहिर की है। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक मानसून की विदाई लगभग पूरी हो चुकी है, लेकिन मध्य प्रदेश के पूर्वी क्षेत्र पर एक ऊपरी हवा का चक्रवात बना हुआ है। सिस्टम के कारण प्रदेश के पूर्वी और दक्षिणी इलाकों में बरसात की संभावनाएं बढ़ गई है। मौसम की स्थिति को मौसम विभाग के अनुसार पूर्वानुमान के मुताबिक मौसम में बदलाव हुआ है। इस कारण मध्य प्रदेश के 20 जिलों में बारिश या गरज चमक के साथ बौछारें पड़ सकती है। इसके अलावा कई जिलों में बिजली भी गिरने की संभावनाएं जताई गई है। इन जिलों में बारिश और बिजली गिरने की संभावना है। दोस्तों, मध्य प्रदेश के रीवा, सतना, सीधी, सिंगरौली, पन्ना, छतरपुर, दमोह, सागर, टीकमगढ़, जबलपुर, कटनी, नरसिंहपुर, सिवनी, मंडला, बालाघाट, छिंदवाड़ा, शहडोल, उमरिया, डिंडोरी, अनूपपुर जिलों में बारिश या गरज चमक के साथ बौछारें पड़ सकती हैं। इसके अलावा होशंगाबाद, बैतूल, हरदा, भोपाल, रायसेन, सीहोर, इंदौर, बुरहानपुर, खरगोन, खंडवा, अलीराजपुर, धार, रतलाम, श्योपुर कला जिलों में कहीं कहीं पर बारिश और बिजली गिरने की संभावना है। वहीं कई इलाकों में मौसम शुष्क रहने की संभावना है। आइए जान लेते हैं यहाँ है पिछले 24 घंटों का हाल। मौसम विभाग के मुताबिक पिछले 24 घंटों के दौरान प्रदेश के कई स्थानों पर बारिश हुई, जिसमें जबलपुर, शहडोल, होशंगाबाद, इंदौर संभाग के जिलों में कहीं कहीं पर बरसात दर्ज की गई। अधिकतम तापमान में सभी संभागों के जिलों में विशेष परिवर्तन नहीं हुआ है। जबलपुर, ग्वालियर और चंबल संभागों के जिलों में सामान्य से कम, शेष संभागों के जिलों में सामान्य तापमान रहा है। प्रदेश में सर्वाधिक अधिकतम तापमान 34 डिग्री रीवा में दर्ज किया गया। शुक्रवार से तापमान परिवर्तन हुआ है, जिसके बाद प्रदेश के कई इलाकों में बादल छाए गए हैं। कटनी, डिंडोरी, सिवनी, मालवा में 2-2 सेंटीमीटर और बिछिया, जेठारी, मुल्ताई में 1-1 सेंटीमीटर बारिश दर्ज की गई है।